हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब। आज का व्लॉग है कि हम जा रहे हैं सर्विस करवाने बाइक की, और निकलते बाइक का पंचर हो गया है और बाइक पंचर करवा रहा हूँ अपनी बाइक की। मेरे से निकला है क्या ऑयल भाई? ये मेरे पे से निकला है क्या ऑयल है? आई थिंक ये राइट तो मुझे लग रहा है बंद ना हो बस यार। नहीं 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 भाई ये देख सकते हो हम शोरूम आया हूँ अपनी बाइक सर्विस करवाने, और यहाँ पर ZX10R होके खड़ी थी। अब इसका साउंड सुनते ही क्या साउंड आता है इसके, और वो भी बेसमेंट में। बाहर तो अलग ही बवाल है। ये देख सकते हो भैया बड़ा काम हो रहा है। ये टायर खुले और स्टार्टिंग हो गई सर्विस की। है भाई लगे पड़े बाइक में हमारे। भाई सर्विस करवाना जरूरी है भाई, बिना सर्विस के तो चलाओ मत बाइक गया थी, वरना जहाँ 6000 बच्चे आओगे ना वहाँ 40,000 यही जाओगे, समझे। तो अभी ये लाइट का काम हो रहा है, लाइट में आवाज़ आ रही थी वो भी चेक कर रहे हैं। हाँ कितने? 3 से 4 लाख। 3 से 4 लाख तो भाई सही करवा लिया मैंने सर्विस, वही बहुत जल्दी, वरना 4 लाख की जितनी की भाई नहीं उतनी की तो सर्विस ही सर्विस थी। यानी इंजन नहीं चेंज मारो समझ लो एक तरह से। भाई जिसको भी ZX10R लेनी है, वो निंजा बाइक लेनी है ना, तो नई वाली लेना। नई वाली के ना भाई बहुत सस्ते पार्ट्स हैं और अवेलेबल, यानी मान के चलो 300 है ना, तो 300 बहुत आपको प्राइस में कम मिल जाएंगे। जैसे इसके 3000 के है, उसमें 3000 में 5 बार चेंज करवा लोगे ब्रेक पैड, तो बढ़िया है वो। नई वाली बेटर है, तो नई वाली निंजा जो आ रही है ना 300 वही लेना, पुरानी मत लेना, बदर बिक जाएगा फिर। तो बढ़िया रहेगी पुरानी। और मेरी पुरानी वाली तो इसमें ज़्यादा महंगा पड़ रहा है, तो देखते हैं क्या सेटअप चल रहा है। अभी तो खुलने में लगी पड़ी है बाइक हमारी, सर्विस हो रही धीरे। अभी टंकी पैड भी खुलेगा यहाँ पर, ये एक पार्ट्स खुलेंगे यहाँ पर सब, हम सारे के पार्ट्स खुलेंगे। और ये भी खुलेगा धीरे धीरे। भाई ये अभी ये देखो टंकी खुद टंकी रखी पड़ी हमारी बाइक की, और अपना खुद मिशन भी बाहर आएगी, अभी सब कुछ आएगा और करके हमारा सब कुछ देखते हैं। देख रो लगती है ऐसे आगे सब कुछ हटा वटा के देख रो। ये सब कुछ खोल के ऐसी लगती है अपनी। भाई देख रहे हो कितना गंदा हो रहा है, ये सांस भी नहीं ले रही थी, बहुत गंदा हो रहा है। इसके अंदर आवाज़ भी आ रही है, इसको देख रहे हो कितना गंदा हो रहा है। इसकी गाड़ी अच्छा सर्विस, सांस भी नहीं ले रही थी ये पूरी थी। अच्छा चेंज करवा लिया भाई, दिक्कत हो जाती है। तो इस भाई जो साफ करोगे स्प्रे मार देना, धूल वूल जो है ना उड़ जाएगी। असेंबल हो रहा है धीरे धीरे, असेंबल हो जाएगा ना फिर। आप देखते हैं कि कैसे भी असेंबल होने के बाद क्या मस्त लगेगी ना। बाइक सर्विस हो चुकी है हमारी, अब बाइक बाहर चली गई है। अब चलते बाहर और पहले बिल देख लेते कितना आया है। भाई बिल दिखा, ये बिल, ये लेबर है पीछे पार्ट का है। भाई ये देख सकते हो हमारा बिल बन चुका है कितने का। ये तो पार्ट्स के दिख रहे हैं आपको, और ये टोटल बिल नहीं, टोटल बिल नहीं दिखा रहा इसमें। मेरा टोटल बिल ये रहा इसकी दाम। भाई ये हो गई सर्विस, अब निकलते हैं। और बिल भाई बहुत तगड़ा महंगा बिल बना है इसका, टोटल मान के चलो 8000 का तो बिल बना है इसका। 8000 की सर्विस हुई है भाई, 8000 की। तो अभी निकलते हैं 8000 की सर्विस होने के बाद। सॉरी भाई करने को, तो 8000 की सर्विस होने के बाद देखते क्या रखती है।
पड़ता है